बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त अब आप खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों, मेरे पैरेट्स आपको कैसे लगे हैं? दोस्तों, मेरा ख्वाब चिड़ियाघर बनाना है। आप लोगों की सपोर्ट्स की ज़रूरत है। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो को शेयर कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। इस चैनल पर रोज़ परिंदों की वीडियो अपलोड होती हैं। जिस भाई को कोई भी पैरेट्स पसंद हो तो वो रब्ता कर सकता है।